सर 17,500 रुपये में आप किसान भाई को मशीन दे रहे हो, उसके साथ में पुली और फैन बेल्ट क्या कुछ रहा, क्योंकि बाजार से क्या है कि सही साइज़ के मिल नहीं पाते। जी देखिए सर, जो भी किसान भाई 17,500 में हमसे मशीन मंगवाते हैं, उनको हम मशीन के साथ में पुली और फैन बेल्ट, 2 फैन बेल्ट और 1 पुली दोनों ही देते हैं, क्योंकि पुली मोटर के साथ मार्केट में मिलती नहीं है, फैन बेल्ट भी नहीं मिलता है। तो हम मशीन के साथ ही ये मान लीजिए एक इसका ये कॉम्बो बना के दे रहे हैं, जिसमें पुली भी है, फैन बेल्ट भी है, प्लस आपका मशीन भी है। ठीक है, क्योंकि एक्चुअल में क्या है कि अगर आप बाज़ार से लेते हैं तो साइज़ सही नहीं बैठेंगे, बी लेना है, सी लेना है या ए नंबर लेना है फैन बेल्ट, तो वो चीज़ें आपको साथ में मिलेगी, वो एक बहुत अच्छी बात है।